Hello everyone, this is Varsha, your SST teacher. Today I am here to teach you a topic of class 7, which is democracy. Now what is democracy? Basic definition hum kya sunte aate hain ki democracy is rule of the people, by the people and for the people. This phrase was given by Abraham Lincoln, that democracy is the type of government of the people, for the people and by the people. Matlab democracy mein जो पीपल होते हैं वो खुद ही अपना इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव चूज करते हैं. द पीपल देमसेल्व्स चूज द रिप्रेजेंटेटिव फॉर देम टू बी एबल टू रूल देम और मेक सो दैट ही कैन मेक लॉज फॉर देम. दैट इज व्हाई दिस टाइप ऑफ गवर्नमेंट इन व्हिच पीपल देमसेल्व्स चूज देयर रिप्रेजेंटेटिव टू मेक लॉज इज नोन एज डेमोक्रेसी. नाउ डेमोक्रेसी कैन बी डिवाइडेड इनटू थ्री सब पार्ट्स व्हिच इज डायरेक्ट डेमोक्रेसी, representative democracy and modern representative democracy. What is direct democracy? In earlier days when there were tribes, today also we have tribes, but when we talk about small groups of people, in that case direct democracy takes place. जब कम लोगों के लिए laws बनाने हैं तो लोग खुद के लिए laws implement करते हैं. All the people gather together to make laws for themselves. It is known as direct democracy. The laws are directly made by the people. Next is representative democracy. In this type of democracy, people elect a representative for themselves. That representative makes laws for them, and those laws are followed by the people. This type of democracy is known as representative democracy. The third type is modern representative democracy. When new states, new nations start to begin, new states and new countries start to build, then modern representative democracy came into existence. In this type of democracy, since there were large states, it was not easy for a single person or a few person to rule over those states or make laws that were common for that states. That's why modern representative democracy came into existence. In this type of democracy, people elect a representative. That representative belongs to a political institution. पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन हैव रिप्रेजेंटेटिव्स, वी वोट फॉर दैट दोज रिप्रेजेंटेटिव्स. आजकल जो होता है हम उन रिप्रेजेंटेटिव्स के लिए वोट करते हैं, बीजेपी या कांग्रेस या जितने भी पार्टीज हैं उनमें से हम वोट करते हैं. हमें जो रिप्रेजेंटेटिव चाहिए, वी वोट फॉर दैट दोज रिप्रेजेंटेटिव्स व्हिच वी वांट टू वर्क इन आवर एरिया. दैट्स व्हाई वी वोट फॉर दोज रिप्रेजेंटेटिव्स एंड दोज रिप्रेजेंटेटिव्स मेक लॉज फॉर अस. सो दिस इज द थर्ड टाइप ऑफ डेमोक्रेसी, मॉडर्न रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी. तीन तरह की डेमोक्रेसी पढ़ी हमने. फर्स्ट वाज डायरेक्ट, इन व्हिच वी डायरेक्ट पीपल डायरेक्टली मेक रूल्स फॉर देमसेल्व्स. इन द सेकंड रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी, पीपल इलेक्ट रिप्रेजेंटेटिव्स फॉर मेकिंग लॉज फॉर देम. थर्ड इज मॉडर्न रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी. इन दिस टाइप ऑफ डेमोक्रेसी वी इलेक्ट पीपल व्हिच बिलोंग टू पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस. दोज पीपल रूल ओवर डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द nation and make laws for the nation or for those parts of the nation. Now these, what are laws? Laws is the code which we have to follow all over the nation. Laws ek aisi cheez hai, ek aisa code hai jisko hume follow karna hota hai irrespective of a person, caste, creed, whatever. Either you are a single person or you are an institution, you have to follow the laws. So for those laws, so that everyone should follow those laws, we have some fundamental rights, some principles which are made for the people to conserve, to preserve their rights. Those are six fundamental rights. First is right to equality. Now what is right to equality? Everyone is equal before the law. Okay, this is stated under right to equality. Second is right to freedom. We have freedom of speech, freedom of doing anything. That comes under right to freedom, right against exploitation. If a person or a group is exploited by another person or group, then we can report that case under the constitution or under the court, under the police station. This is our right, which gives us the right against exploitation. We can speak against our exploitation. Next is right of freedom of religion. Any person in this country or in any country is free to follow any religion. If I am a Hindu, I am free to follow Muslim religion as well. So
So this comes under rights to freedom of religion. Next is cultural and educational rights. Any person belonging to any religion or caste of creed has the right to follow any cultural activities, or he has the right to participate in any of the cultural activities. Every person in this country has the right to attain, to gain education. That's why this comes under cultural and educational rights. Next is right to constitutional remedies. Now what is this constitutional remedies? For example, if we are exploited on any, regarding any of these above rights, then any person which are exploited on the basis of any of the given fundamental rights, he or she can report directly under the High Court. This comes under right to constitutional remedies. मतलब हमें अगर हमारे previous जितने भी rights हैं उसके against exploit किया जाता है तो हम directly report कर सकते हैं High Court में, और इसे कहते हैं right to constitutional remedies. Now let us find out how democracy was born. Democracy start कैसे हुई? तो democracy को हम अगर हम पहले previous times में जाकर देखें, so it was first seen in Babylonian civilization. In Babylonian civilization, there was a ruler named as Hammurabi. The ruler initiated or created a code of Hammurabi. Code of Hammurabi एक ऐसी चीज थी जिसमें clay tablets या फिर stone tablets पे कुछ laws लिखी गई थी. Those were 282 in number. Stone tablets या clay tablets पे 282 laws लिखे गए थे, and that was known as Code of Hammurabi. Code of Hammurabi because the name was given Code of Hammurabi because of the name of the ruler. Ruler कौन था? Hammurabi. उन्हीं के नाम पर इस code का नाम रखा गया, Code of Hammurabi. It had 282 laws. उन laws में ये mention था कि वहाँ पर किस तरह के rules follow किए जाएंगे, वहाँ पे laws किस तरह से और किस किस लोगों पे किस तरह के laws implement किए जाएंगे. So first democracy was seen in Babylonian civilization. Next in India it was seen in 6th century BCE. 6th century BCE में इंडिया में देखा गया. इंडिया में हुआ करते थे सिटी स्टेट्स. सिटी स्टेट्स वर नोन एज महाजनपद. ओके, सिटी स्टेट्स वर नोन एज महाजनपद. तो वहां की गवर्नमेंट दो तरह की देखी गई. फर्स्ट वाज मोनार्कियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एंड सेकंड वाज गणसंघ और गणराज्य. सॉरी, सो देयर वर टू टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट सीन एट दैट टाइम, मोनार्कियल एंड गणसंघ. फर्स्ट मोनार्कियल क्या होता है, एक रूलर है वही रूल करेगा, देन उसका सन रूल करेगा, एंड सो ऑन. द रूल और द स्ट्रक्चर ऑफ द लॉ गोज ऑन. पहले किंग रूल करेगा, फिर उनका सन रूल करेगा. हायरार्की में जो रूलिंग चलती है उसे कहते हैं मोनार्कियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. नेक्स्ट विच वॉज सीन वॉज गणसंघ और गणराज्य. गणसंघ और गणराज्य एक ऐसा सिस्टम था जिसमें लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट करते थे, एंड दोज रिप्रेजेंटेटिव मेड लॉज फॉर द पीपल लिविंग देयर. ठीक है, पंचायत सिस्टम भी कह सकते हैं. उसमें भी क्या होता है, पंच बनाए जाते हैं जो कि हमें लॉज बताते हैं, हमारी जो भी प्रॉब्लम होगी उन्हें सॉल्व करते हैं. जैसे गाँव में होता है, सेम जस्ट लाइक दैट गणसंघ या फिर गणराज्य एक ऐसा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी जिसमें रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट किए जाते थे, एंड दे टुक ऑल द डिसीजंस फॉर द सिटीजंस लिविंग देयर. दे मेड लॉज फॉर देम एंड टुक ऑल द डिसीजंस फॉर गुड और बैड फॉर द सिटीजंस लिविंग देयर. नेक्स्ट वाज द डेमोक्रेसी व्हिच वाज सीन नेक्स्ट इन एथेंस. एथेंस में डेमोक्रेसी देखी गई. एथेंस में क्या था, इन द 6th early 6th century एथेंस में डेमोक्रेसी देखी गई. इट वॉज डायरेक्ट डेमोक्रेसी. डायरेक्ट डेमोक्रेसी की डेफिनेशन हमने अभी पढ़ी है. डायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या होती है, पीपल मेक देयर लॉज देमसेल्व्स. पीपल मेक लॉज फॉर देमसेल्व्स एंड दे फॉलो दोस लॉज. एथेंस में डायरेक्ट डेमोक्रेसी देखी गई. वहां पर मेल डोमिनेंट सोसाइटी थी, मतलब कि उनके जो काउंसिल मेंबर्स होते थे उसमें सिर्फ मेल्स ही पार्ट ले सकते थे. ओनली मेल्स वर अलाउड टू टेक पार्ट इन द काउंसिल ऑफ मेंबर्स. So the council of members was 500 in number. 500 members का council हुआ करता था. All males, no females. Females, foreigners and prisoners were not allowed to vote. Only the male members were allowed to vote. ठीक है? तो Athens में क्या हुआ था? Male members allowed थे. Direct democracy थी. और council members कितने थे? 500. अब 500 members होने के बावजूद वहाँ पर every 10 days में
लोग कलेक्ट होते थे, 5000 लोग कलेक्ट होते थे हर 10 दिन में, और वो एक वहां पर एक हिल थी जिसका नाम था निक्स। निक्स, पी साइलेंट है, पी एन वाई एक्स, निक्स नाम की एक हिल थी। वहां पर गैदर होते थे और अपने लॉस के लिए वोट करते थे, मतलब लॉस पहले से बनाए जाते थे, सेट ऑफ लॉस एक क्रिएट किया जाता था, उसमें उन लॉस के लिए वोट किया जाता था कि हमें ये लॉस मंजूर है या नहीं, क्या हम फॉलो करेंगे या नहीं। सो दे यूज्ड टू वोट फॉर दोस लॉस। नेक्स्ट वाज रोमन्स, इटली या रोम, इटली के रोम में, इटालियन जो सिटी है रोम में देखा गया, क्या देखा गया, डेमोक्रेसी देखी गई। वहां पर डेमोक्रेसी को बोला गया रिपब्लिका, 1st century BC तक ये लास्ट करी। यहाँ पर ज्यादा टाइम तक डेमोक्रेसी नहीं चल पाई क्योंकि फिर एक रूलर आ गए थे, उन्होंने मोनार्की सिस्टम स्टार्ट कर दिया था। तो यहाँ पर रोम में जो डेमोक्रेसी है वो ज्यादा टाइम नहीं चल पाई, ओनली हार्डली फर्स्ट सेंचुरी BC तक लास्ट की, उसके बाद इट एंडेड। सो इन दैट पीरियड वहां पर ये बोला जाता था, इसको डेमोक्रेसी में क्या बोला जाता था, रिपब्लिका और रिपब्लिका। इसमें सेम जो डेमोक्रेसी की डेफिनेशन है, गवर्नमेंट ऑफ द पीपल फॉर द पीपल बाय द पीपल, यही फॉलो किया जाता था। और यहाँ पर इसके बाद मोनार्कियल सिस्टम एम्बार्क हो गया था, मोनार्कियल सिस्टम इनिशिएट हो गया था आफ्टर द एंडिंग ऑफ दिस डेमोक्रेसी। यस, सो डेमोक्रेसी रोम में जो डेमोक्रेसी थी उसको क्या कहा गया, रिपब्लिका। नाउ एथेंस की एक खास बात ये थी कि वहां पर जो रूल सिस्टम चलता था, डायरेक्ट डेमोक्रेसी चलती थी, उसमें एक खास बात क्या थी कि वहां पर वो पॉलिटिशियन को भी अरेस्ट कर सकते थे। नॉर्मली ऐसा होता नहीं है, बट पॉलिटिशियन को उस टाइम पे ऐसा नहीं हुआ करता था, तो ये एक नई चीज थी एथेंस में, दे कुड इवन अरेस्ट अ पॉलिटिशियन। नेक्स्ट टॉपिक जो हम अब पढ़ेंगे, दैट इज यूरोप इन मिडिल एजेस। मिडिल एजेस के टाइम पर यूरोप में किस तरह का सिस्टम चला था रिगार्डिंग द पॉलिटिकल सिस्टम। तो पॉलिटिकल सिस्टम कैसा था उस टाइम पे, जो सिस्टम वहां पर चलता था मिडिल एजेस के टाइम पे, वो नोन एज फ्यूडलिज्म। फ्यूडलिज्म उसका नाम था। नाउ लेट अस डिस्क्राइब व्हाट इज फ्यूडलिज्म। फ्यूडलिज्म में क्या होता था, लैंड को डिवाइड किया जाता था अमंग बैरन्स। बैरन्स एक पोस्ट होती थी, तो बैरन्स के अमंग लैंड को डिवाइड किया जाता था। लैंड दोस बैरन्स हैड लॉर्ड्स अंडर देम टू मैनेज दोस लैंड्स। अब लैंड्स काफी ज्यादा होती थी, काफी सारी होती थी। अगर एक बैरन के अंडर 5 से 6 लैंड है, तो वो उन लैंड्स को मैनेज करने के लिए अपने अंडर और एक पोस्ट रखा करते थे, व्हिच वाज नोन एज लॉर्ड्स। सो लॉर्ड्स वर्क्ड अंडर बैरन्स। लैंड वाज डिवाइडेड अमंग बैरन्स, दे हैड बैरन्स हैड लॉर्ड्स टू वर्क अंडर देम फॉर मैनेजिंग ऑफ देयर लैंड। नाउ अब लैंड का कैसे यूज किया जाएगा, लैंड में कल्टिवेशन किया जाना चाहिए, तो उस चीज के लिए जो लॉर्ड हुआ करते थे, दे एम्प्लॉयड पीजेंट्स और सर्व्स। दीज पीजेंट्स और सर्व्स वर्क ऑन द लैंड्स टू प्रोड्यूस और कल्टिवेट द क्रॉप्स। सो दे सर्व द लॉर्ड्स एंड दे वर्क ऑन द लैंड्स। हु? पीजेंट्स और सर्व्स। सो दे वर्क फॉर द लॉर्ड्स, लॉर्ड्स एंड सर्व ऑन द लैंड्स। लॉर्ड्स गिव देम प्रोटेक्शन इन रिटर्न। अब ये जो काम करते थे उसके रिटर्न में उन्हें क्या मिलता था, प्रोटेक्शन, ताकि उन्हें कोई प्रॉब्लम ना हो दूसरे जो एम्पायर्स के जो लोग होते थे उनसे, तो इस चीज के लिए उन्हें प्रोटेक्शन दिया जाता था। अब ये सिस्टम काफी अच्छा चल रहा था, विच वॉज फ्यूडलिज्म। इन 1215 CE में द फ्यूडलिज्म, द फ्यूडल सिस्टम वॉज स्ट्रक बाय द बैरन्स। फ्यूडल सिस्टम शेक हुआ था, इट वॉज शेकन बाय द बैरन्स, बिकॉज द बैरन्स मेड अ रूल बुक विच वॉज नोन एज मैग्ना कार्टा। मैग्ना कार्टा एक ऐसी चीज है, अगर आप अपनी बुक खोलेंगे तो उसके पेज नंबर 201 पे ये चीज मेंशन है, मैग्ना कार्टा। इट वाज अ डॉक्यूमेंट व्हिच वाज फोर्स्ड ऑन द रूलर टू साइन। रूलर को फोर्स किया गया कि आपको ये डॉक्यूमेंट साइन करना पड़ेगा। अब व्हाट वाज मेंशन इन द मैग्ना कार्टा, मैग्ना कार्टा में मेंशन था दैट किंग हैज टू फॉलो द लॉज ऑफ द लैंड। लैंड के जो भी लॉज बनाए हुए हैं, जो लोगों ने बनाए हुए हैं, उसे किंग को फॉलो करना पड़ेगा। सेकेंडली, किंग कोई भी बैड एक्टिविटीज नहीं कर सकता जिससे वो लोगों को एक्सप्लॉइट कर सके। सो पीपल ऑफ द इंग्लैंड कुड लिमिट द पावर्स ऑफ द किंग बाय मैग्ना कार्टा। अगर वो इस पे साइन करवाते रूलर के, किंग के, तो दे कुड लिमिट द पावर ऑफ द किंग इफ ही वॉज डूइंग थिंग्स विच वॉज एक्सप्लॉइटिंग द कंट्री और विच वॉज नॉट गुड फॉर द कंट्री। सो दे मेड अ डॉक्यूमेंट विच वॉज नोन एज मैग्ना कार्टा इन 1215 CE to force king to follow their rules of living, their rules or regulations. तो उन्होंने king को force किया ये follow करने के लिए
14th सेंचुरी सीई तक जो फ्यूडलिज्म था वो एंड पे आ गया और यूरोप में फ्यूडलिज्म खत्म हो गया कब 14th सेंचुरी सीई में। ठीक है, अब हमने यहाँ पर तीन टॉपिक्स पढ़ लिए। फर्स्ट वाज डेमोक्रेसी, अबाउट द डेमोक्रेसी, फंडामेंटल राइट्स हमने पढ़ लिए। सेकेंड, हिस्ट्री ऑफ डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी स्टार्ट कैसे हुई हमारे वर्ल्ड में। नेक्स्ट इज यूरोप मिडिल एजेस में कैसा था, ये हमने पढ़ लिया। वहां पर फ्यूडलिज्म स्टार्ट हुआ और एंड हुआ। ये तीन टॉपिक हमने कवर करे हैं आज के लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर में हम आपको बाकी के टॉपिक समझाएंगे। तब तक के लिए इन टॉपिक्स को रिवाइज कीजिए और कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन में या कॉल करके पूछ सकते हैं। थैंक यू। स्टे सेफ एट योर होम।